Hi, a very good evening to all of you. Today I will be focusing on the overview of paper 1 as well as paper 2. So, pehle paper 1 ka overview karte hain ki history optional mein kis type ke questions aaye. 2025 ki agar aap strategy banana chah rahe ho to kis tarike se aapko usko banana chahiye. To chaliye ek ek karke samajhte hain kis type ka paper aaya hai. So, the first thing which is very important, it's the map. All of you know it's 50 marker. और 50 मार्कर है तो इसके ऊपर हमें ध्यान देना चाहिए अच्छे से. मैंने एक सेपरेट वीडियो इसके लिए रिकॉर्ड किया है, आप उसको जरूर देख लेना, जिसमें मैंने मैप के सारे सॉल्यूशन ऑलरेडी डिस्कस कर लीजिए. फिर भी अगर हम ब्रॉडली अगर देखना चाहें तो मैंने इस तरीके से इसको एनालाइज किया है कि भाई ओवरऑल अगर हम इस पूरे मैप के 20 साइट्स को देखें, देन दे हैव आस्क्ड अराउंड 8 साइट्स फ्रॉम स्टोन एज, 4 हैव बीन आस्क्ड फ्रॉम इंस्क्रिप्शन, 3 फ्रॉम बुद्धिज्म एंड जैनिज्म, 3 फ्रॉम द टेम्पल्स, 1 फ्रॉम हरप्पा एंड 1 फ्रॉम द trade center. So this is the analysis of the 20 sites which have been asked in the map paper. Now eventually isme se kitni aasan thi kitni difficult thi wo humne already us video mein acche se baat kar liya, but my analysis is this that you could have easily done 14 to 15 sites. 70 to 80% tak jana koi bahut mushkil kaam nahi tha. If we compare it with the last year, in the last year the map sites were on relatively on the more difficult side. तो इस बात थोड़ा सा लिबरल रहे वो इस चीज को लेके, एंड यू कुड हैव इजीली कवर्ड. इसका सॉल्यूशन हमने डिस्कस कर लिए हैं, ठीक है. मैं बस एक बार जल्दी से आपको बता देता हूँ. अगर हम साइट नंबर फर्स्ट जो ओडिशा में पूछी, दैट इज मोर लेस लाइकली इट्स गोइंग टू बी कालाहांडी, द स्पेसिफिक वैली वुड बी तेल वैली. सेकेंड, दे हैव आस्क्ड अबाउट द पेट्रोग्लिफ साइट फ्रॉम महाराष्ट्र विच इज बिलो द मुंबई रीजन. तो यहाँ पे 2-3 साइट्स हैं, नेवेली, पथराड़े एज वेल एज सुंडे, जिसमें से कोई भी आप कर सकते हो. नंबर 3, that they have asked from Jharkhand, Neolithic site. So that Neolithic site is Barudi. Site number 4 from Haryana, Harappan site, only site that has been asked is Rakhigadi. Site number 5, the Buddhist monastery which has been asked from the state of West Bengal. Site number 5, that is the Mogalmari monastery. Site number 6, Chalcolithic from MP, it's going to be Navdatoli or the Kayatha, whichever one you wish to write. Neolithic Chalcolithic, jo inhone Rajasthan aur Haryana ke border ke aas pe pucha, that is the Jodhpura site. जोधपुर नहीं है, जोधपुरा. देन मेगालिथिक साइट विद रॉक आर्ट, ओके, द साइट नंबर 8 दैट दे वाज स्पेसिफिकली फ्रॉम तमिलनाडु. तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट था, चंद्रापुरम इन फ्रॉम तिरुपट्टूर या फिर कोयम्बटूर डिस्ट्रिक्ट से भी आपको इसमें साइट्स मिल जाएंगी. साइट नंबर 9 जो बुद्धा से रिलेटेड है, इट इज श्रवस्ती, ओके, दीज आर द इजियर वन, श्रवस्ती. साइट नंबर 10 इज हथनोरा, फॉसिल साइट हैज बीन आस्क्ड, इजी फॉर एवरीवन. 11 इज अशोकन इंस्क्रिप्शन साइट फ्रॉम द उत्तराखंड रीजन, कलसी, जो हम सब लोगों को पता है. देन साइट नंबर 12, देयर वाज एंशिएंट ट्रेड सेंटर, सो दिस इज फ्रॉम आंध्र प्रदेश, श्रीकाकुलम, दांतापुरा एक जगह है जो कि एंशिएंट ट्रेड सेंटर था. इट वाज इन न्यूज एंड दे हैव समहाउ आस्क्ड दिस ईयर इटसेल्फ. स्टोन इंस्क्रिप्शन दैट देयर वाज, ओके, रिलेटेड टू लैंड ग्रांट्स, सो नासिक के आसपास में, नासिक चल जाएगा यहाँ पे आपका, ऑलराइट. नेक्स्ट, शिवा टेम्पल्स उन्होंने पूछा है फ्रॉम द स्टेट ऑफ छत्तीसगढ़, तो सिरपुरी आंसर है उसका. देन प्लेस ऑफ Arted inscription, so Sitan Masal is a very famous place for that, okay, that we all of us know about. And then place of inscription of 3 languages from Karnataka, it's in Raichur, probably Muski. Temple site where 3 styles of temple architecture are found. So agar hum baat kare Karnataka mein, to ye Chalukyan sites hi hain, theek hai, to aap Patnagar isme likh sakte ho, that is going to be accurate. Next is Jain pilgrimage site from Gujarat, it is Vallabhi, very easy. Shiva temple from the region of the northeast, Daparbatiya is the only one that we have here. And finally, megalithic monumental site, that has also been asked from the northeast. So the answer is going to be in the Champai district. The specific place would be Vangchia. So these are the one, Daparbatiya 19, Vangchia 20. So alag se video hai, aap usko dekh lijiye. Previously, maine usko bas jaldi se aapko bata diya hai. But the expectation that you can have for the next means, for the next year, is that thoda sa current affairs aap expect kar sakte ho. 60 to 70% मार्क्स बच्चों ने लास्ट ईयर भी स्कोर किए थे, इस बार वो थोड़ा सा 10% इंक्रीज होगा, 70 to 80% इट कुड गो वेरी इजीली इन द मैप पेपर. बट नेचुरली जो पूरी मैपिंग होती है, आप सब लोगों को पता ही है कि पेपर इजी आए, डिफिकल्ट आए, जो फाइनली मार्किंग स्कीम चलती है, कई बार उसका इससे कोई लिंक ही नहीं होता. दैट वी विल ओनली नो वंस द फाइनल रिजल्ट कम्स आउट. इंटरव्यू के स्टेज पर भी पता चलता नहीं है किसके कितने मार्क्स आए हैं. नाउ लेट अस फोकस ऑन द एंशिएंट इंडिया पार्ट. So if we see the overview of the ancient India, which themes has been picked up by UPSC for this year. So let us try to understand question number 2A. Harappan art contributes to our understanding of their aesthetic sensibilities in addition to spiritual and ritualistic life.
राइट, सो यू हैव टू टॉक अबाउट स्पेसिफिकली कि कौन कौन से उनके आर्ट के फीचर्स हैं, उनके बारे में लिखना है, एंड देन फाइनली अबाउट द स्पिरिचुअल एंड द रिचुअलिस्टिक लाइफ. तो सील्स, सीलिंग्स, ये सारी चीज़ें इनके आर्ट का पार्ट बनती हैं, वही सब आपने इसके अंदर लिखना है. सो फ्रॉम हड़प्पा बहुत टाइम बाद रिलीजन स्पेसिफिक, आर्ट स्पेसिफिक क्वेश्चन आया है. दिस ईयर दे हैव डिस्कार्टेड द थीम ऑफ कि ओरिजिन और डिक्लाइन के ऊपर मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चन आने चाहिए. लास्ट ईयर भी उन्होंने थोड़ा सा डिफरेंट क्वेश्चन पूछा था, एलिमेंट्स ऑफ कंटिन्यूटी है ना, उसके ऊपर क्वेश्चन आया था. सो क्वेश्चन नंबर 2A लिटिल बिट डिफरेंट बट द थीम इज सेम हड़प्पा. थीम 2B डिस्कस डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेगालिथिक बरियल प्रैक्टिसेस इन इंडिया. हाउ फार डज द आर्कियोलॉजिकल एविडेंस फ्रॉम इट हेल्प अस टू नो द रिलीजियस बिलीफ्स एंड द कल्चरल प्रैक्टिसेस. सेकंड पार्ट बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड है, उनकी हमें कल्चरल लाइफ के बारे में लिखना है स्पेसिफिकली. थोड़ा बहुत चाहो तो इकोनॉमिक एक्सपर्ट भी लिख सकते हो. फर्स्ट पार्ट में यू शुड नो स्पेसिफिक और डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेगालिथिक बरियल प्रैक्टिसेस. मैप आप बना सकते हो इस वाले क्वेश्चन के अंदर, डिफरेंट डिफरेंट एरियाज की साइट्स दिखा सकते हो, डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्टोन्स के बारे में लिख सकते हो, टूम्स लिख सकते हो, चैम्बर टूम, अनचैम्बर टूम्स जो है, एंड फाइनली द मेगालिथिक विच इज नॉट लिंक्ड विद एनी काइंड ऑफ द बरियल सिस्टम्स. सो वो आप कैटेगराइज कर सकते हो. हमने ये फाउंडेशन में बच्चों को पढ़ाया है, क्रांति में भी पढ़ाया है. सो मेगालिथिक इज वन एरिया विच आई वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग दिस ईयर, क्योंकि लास्ट ईयर उन्होंने क्वेश्चन पूछ लिया था. ठीक है, तो उस पर एक आने के बाद मतलब 3-4 साल लगते हैं, बट फिर से उन्होंने क्वेश्चन पूछ लिया मेगालिथिक के ऊपर. सो दिस वॉज अ बिट अनएक्सपेक्टेड फॉर मी. 2A इज द थीम ऑफ हड़प्पा, एवरी ईयर देयर गोइंग टू बी वन क्वेश्चन. 2C वेरी इनोवेटिव क्वेश्चन, वी हैव नॉट सीन दीज मेनी डिटेल्स अबाउट द वेस्टर्न सेटअप्स. Okay, so they have said Western setup are known for their socio-economic contribution, particularly in trade, agriculture and urbanization. Examine the statement. So we are talking specifically about the post-Mauryan period. So in this post-Mauryan period, you can write specifically about their economy, society. The foundation mein hum ye bhi cheez cover karte hain bade aasani se, koi bahut bada issue nahi hai. And all of you know about the Rudradaman, to unke bare mein specific aap likh sakte ho. And the link that he is having with the Maurya, Sudarshan Lake, kaise usko, to wo agriculture wale mein kuch part aa jayega. Urbanization mein specifically aapko part karna kaun kaun sa area unke under control mein tha, kya kya specific steps liye gaye the, political, economic, social, culture will help in the rise of the urbanization. You can use the viewpoint of the historians also. So not a easy question to write because information is going to be always far-fetched in nature. Bahut direct hit nahi kar paoge. So choosing number question number 2 will be a bit risky in this specific paper. ठीक है, थोड़ा सा रिस्की रहने वाला, बिकॉज एक तो 2C के अंदर पॉइंट्स कम आएंगे, 2A 2B के अंदर भी बहुत ज्यादा स्ट्रेटेजिकली अगर किसी ने प्रिपेयर किया हो तो ही बहुत अच्छा लिख पाओगे. अदरवाइज इन एवरी पार्ट ऑफ क्वेश्चन 2A B और C छोटा मोटा पार्ट रह जाएगा जिसपे बहुत अच्छे से एड्रेस नहीं कर पाओगे. सो इफ आई वॉज द वन हु वॉज राइटिंग द एग्जाम दिस ईयर, तो कहीं ना कहीं मैं इसको अभी होल्ड पे डालता कि भाई ये पेपर मुझे, ये वाला क्वेश्चन मुझे करना है या फिर नहीं करना है. इवन सी क्वेश्चन नंबर 3A 3B डायरेक्टली लिंक टू बुद्धिज्म. सो दिस थीम नेवर गेट्स ओल्ड. हर बार वो कि यूपीएससी इससे पूछता ही पूछता है, एक आधा साल नहीं पूछता. अब देखिए, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बिटवीन बुद्धिस्ट एस्टेब्लिशमेंट, ट्रेडर्स, आर्टिशन गिल्ड्स एंड रूरल सपोर्ट लेड टू क्लोज प्रोक्सिमिटी ऑफ रिलीजन, इकोनॉमी एंड पॉलिटी इन द मौर्यन एंड पोस्ट मौर्यन पीरियड. एग्जामिन द स्टेटमेंट. तो कितना आसान सा क्वेश्चन है. डायरेक्टली वी हैव टू सी कि फ्रॉम 6th सेंचुरी बीसी ऑनवर्ड्स किस तरीके से स्टेट सिस्टम इंक्रीज करता है. व्हेन द स्टेट सिस्टम वाज राइजिंग, न्यू इकोनॉमी वाज राइजिंग एंड न्यू काइंड ऑफ ऑर्थोडॉक्स मूवमेंट जो थी, ठीक है ना, द ऑर्थोडॉक्स रिलीजन वाज रिप्लेस्ड बाय द हेटरोडॉक्स मूवमेंट, वो राइज कर रही थी. तो वो आप इस क्वेश्चन के अंदर आपने लिखना है. रिलेटिवली स्ट्रेट फॉरवर्ड, कंटेंट विल बी हायर, द सोर्सेज विच यू विल हैव योरसेल्फ वो भी अच्छे होंगे, बिकॉज गिल्ड्स के लिए आपके पास सोर्सेज हैं, बुद्धिस्ट एस्टैब्लिशमेंट के लिए आपके पास क्वेश्चन है, कैनोनिकल नॉन कैनोनिकल दोनों आपको सोर्सेज बताओगे, एंड द लिंक बिटवीन द मौर्यास एंड, तो आपको अशोका के बारे में पता ही है किस टाइप का पैटर्न उन्होंने दिया था. सेकंड क्वेश्चन बिल्कुल सेम, डिस्कस द रोल ऑफ बुद्धिज्म इन शेपिंग द सोशल रिलीजियस लैंडस्केप ऑफ द मौर्यन एम्पायर. सोशल रिलीजियस, व्हाट काइंड ऑफ न्यू सोशल आइडियाज बिकेम प्रोमिनेंट, रिलीजियस लैंडस्केप क्या इंपॉर्टेंस हो गया बुद्धिज्म का. इनफैक्ट टेस्ट सीरीज में हमने बिल्कुल रिलेटेबल ऐसे ही क्वेश्चन डाले थे कि आफ्टर द कन्वर्जन ऑफ अशोका व्हाट इंपैक्ट डिड और व्हाट काइंड ऑफ राइज डू वी सी ऑफ बुद्धिज्म इन द मौर्यन एम्पायर. सो ये दोनों क्वेश्चन आप कर सकते हो, बहुत सिंपल है. सेकंड वाले में आपको स्पेसिफिक पार्ट धम्मा के ऊपर भी आएगा, उनके बीच में थोड़ा सा कंपैरिजन भी आ जाएगा, इंस्टीट्यूशंस कैसे उसकी वजह से इंपैक्ट हुए, ऑल दोस पार्ट्स इन कम. क्वेश्चन नंबर 3C इस बार GS में क्वेश्चन आया था, सोसाइटी और इकोनॉमी कैसे चेंज हुई फ्रॉम द ऋग्वेदिक टू द लेटर वैदिक पीरियड. आई टोल्ड माई ऑल माई स्टूडेंट्स कि भाई यही क्वेश्चन या फिर किसी थीम के ऊपर क्वेश्चन आपके मेंस में आ गया. एंड यहाँ पे उन्होंने पूछ लिया स्टेट इंस्टीट्यूशन में, ठीक है, और मोनार्की का जो चेंज हुआ है फ्रॉम द अर्ली टू लेटर वैदिक एज वेल एज द
टैक्सेशन सिस्टम, ठीक है, थोड़ा सा इकोनॉमिक्स वाला पार्ट इसके अंदर भी आ गया, कैसे टैक्सेशन सिस्टम। आप सबको पता है कि बलि पहले वॉलंटरी था, बाद में वो परमानेंट हो गया था, तो ऑल दोस पॉइंट्स यू हैव टू मेंशन हियर स्पेसिफिकली। क्वेश्चन नंबर 4A, वी वर थिंकिंग, सेकेंड एडिशन आया था उपेंद्र सिंह बुक का, उसके अंदर देयर वाज अ लॉट ऑफ एम्फेसिस ऑन साइंस एंड टेक्नोलॉजी इन एडवांस एनरिचन प्रोग्राम AAP। मैंने स्पेसिफिकली सब बच्चों को बताया था कि भाई यहाँ से क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज्यादा है इस बार। आर्यभट्ट, भरमीर, ब्रह्मगुप्त, इन सबका क्या कॉन्ट्रीब्यूशन द फील्ड ऑफ एस्ट्रोनॉमी एंड मैथमेटिक्स, ये थीम बहुत टाइम से पेंडिंग थी, इस साल आ गई 20 मार्कर में। अगेन इफ यू डू नॉट हैव द डिटेल, नाउ दिस इज अ क्वेश्चन वेयर देयर इज नो एनालिसिस, प्योर डिटेल इज रिक्वायर्ड, किसने कौन सा टेक्स्ट लिखा है, किससे उसके क्या लिंक्ड है, ये क्वेश्चन हमने टेस्ट सीरीज में डाला था, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, बस यहाँ पे इन डिटेल होना चाहिए। कॉर्स ऑफ पल्लवा चालुक्य कॉन्फ्लिक्ट, दिस थीम हैज बीन प्लेइंग आउट फ्रॉम लास्ट 2-3 इयर्स, फर्स्ट देयर वाज अ ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल, अब अगला थीम कौन सा निकल के आना था, सब फ्रॉम साउथ इंडिया, एक ही स्ट्रगल बचती है, दैट इज द पल्लवा एंड चालुक्य, इस बार हमने प्रिडिक्ट भी किया था, डायरेक्टली क्वेश्चन आ गया। द लास्ट वन इज द रोल ऑफ प्लेड बाय द अग्रहारा इन द प्रमोशन ऑफ एजुकेशन इन द अर्ली मीडिएवल पीरियड, नॉट अ वेरी इजी क्वेश्चन टू राइट अबाउट, थोड़ी सी कम इन्फॉर्मेशन रहेगी, स्पेसिफिकली आपको चोला पीरियड के अंदर जाना पड़ेगा, उसके अंदर से जो लैंड ग्रांट्स वगैरह हैं, रोबर्ट वर्स अग्रहारा, ऑल अबाउट व्हाट काइंड ऑफ एजुकेशन विच वाज देयर, तो वो स्पेसिफिक एस्पेक्ट आपको इसके अंदर लेके आने पड़ेंगे, ठीक है। हाउ द ब्राह्मणास दे वर गोइंग फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर एंड व्हेन दे वर गेटिंग दीज काइंड्स ऑफ लैंड ग्रांट्स, व्हाट रोल एंड व्हाट काइंड ऑफ कैपेसिटी दे वर हैविंग फॉर द प्रमोशन ऑफ एजुकेशन, सो एजुकेशन एज अ थीम वाज प्रेडिक्टेड बाय अस दिस ईयर, अगेन द क्वेश्चन हैज कम। सो दिस ईयर UPSC का जो टारगेट रहा है, ठीक है, थोड़ा सा अनयूजुअल थीम्स के अंदर ज्यादा एंट्री ली है इन्होंने, बुद्धिज्म के अंदर दो क्वेश्चन आ गए एंड दे आर लिंक्ड विद द मौर्यास, दोनों क्वेश्चन में मौर्या के साथ लिंक इन्होंने क्रिएट करा है, ठीक है। एक क्वेश्चन हमेशा आपका आता है वैदिक पीरियड से, आ गया, एक क्वेश्चन आता है हमेशा हरप्पन सिविलाइजेशन से, आ गया, सोर्सेज के ऊपर स्पेसिफिक क्वेश्चन नहीं है। वेस्टर्न सैटराप्स पोस्ट मौर्यन पीरियड के ऊपर भी इस बार थीम बहुत ज्यादा निकल के आ रही है, तो यहाँ भी पोस्ट मौर्य से क्वेश्चन दिख रहा है, यहाँ भी पोस्ट मौर्य 3 में भी हमें थीम दिख रही है, ठीक है। देन इफ यू सी फ्रॉम स्टार्ट आफ्टर 300 AD ऑनवर्ड्स, ठीक है, तो आपका गुप्ता पीरियड ऑनवर्ड्स एज वेल एज द पल्लवा चालुक्य स्ट्रगल या फिर अर्ली मिडेवल, तो एक पूरा जो क्वेश्चन है वो लगभग आपका अर्ली मिडेवल पीरियड के ऊपर फिर से आ गया है, तो थीम जो है वो लगभग सेम रही है। आर्ट एंड आर्किटेक्चर के ऊपर क्वेश्चन इस बार मिसिंग है, वो आई थिंक GS में ही पूछ के खुश हो गए, वो एक पल्लवास के ऊपर क्वेश्चन आ गया, एक चोलास के ऊपर क्वेश्चन आ गया, तो यहाँ पे एंशियंट इंडिया के अंदर एज सच आर्ट एंड आर्किटेक्चर के ऊपर क्वेश्चन इस बार मिसिंग है। सो प्लीज इस चीज को समझना फॉर नेक्स्ट ईयर, फ्यू स्पेसिफिक थीम्स हैव बीन आस्क्ड, वेस्टर्न सेटअप्स पूछ लिया स्पेसिफिकली, साइंस एंड टेक पूछ लिया, एजुकेशन पूछ लिया, थीम्स ज्यादा डाइवर्सिफाई हुई हैं, और जो हर बार आता था थोड़ा एक बेसिक लेवल का एरिया वो इस बार कुछ क्वेश्चंस में नहीं आया। तो आई वुड से डूइंग 2 क्वेश्चन फ्रॉम एंशियंट फर्स्ट ऑफ ऑल रिक्वायर्ड वेरी गुड एनालिसिस फॉर क्वेश्चन नंबर 3, एंड इफ यू विश टू अटेम्प्ट क्वेश्चन नंबर 4 डिटेलिंग शुड बी वेरी गुड, रट्टाफिकेशन बेस्ट लेवल का होना चाहिए। अगर ये दोनों चीज आपने की थी तो एंशियंट जैसे 2 क्वेश्चन करना आसान था, अगर नहीं की थी इट वुड हैव बीन डिफिकल्ट, बट स्टिल इफ आई हैव टू चूज 1 क्वेश्चन फ्रॉम एंशियंट आई विल चूज क्वेश्चन नंबर 3, बिकॉज वो थोड़ा सा कंफर्ट जोन के अंदर है, बहुत अच्छा लिख पाओगे उसके अंदर। लेट अस सी द मीडिएवल पार्ट, फिर उसके बाद देखेंगे कि भाई फाइनली कौन सा क्वेश्चन हम और सेलेक्ट कर सकते, बट एक क्वेश्चन तो हमने सेलेक्ट कर लिया, क्वेश्चन नंबर 3 फॉर डन, वो करेंगे। इफ वी सी 10 मार्कर्स, ठीक है, तो 10 मार्कर्स में अगर आप देखिए क्वेश्चन नंबर 5A इलस्ट्रेट द मेन फीचर ऑफ विजारा स्टाइल टेम्पल आर्किटेक्चर, तो यहाँ पे आर्किटेक्चर के ऊपर क्वेश्चन आया है, दैट्स व्हाई इन्होंने एंशियंट में नहीं डाला, क्योंकि पहला क्वेश्चन ही आर्किटेक्चर है। ऑलराइट, सो ये हम स्पेसिफिकली दे सकते हैं कि भाई आपका विजयनगर से क्वेश्चन आया है, हमने प्रिडिक्ट भी किया था, क्वेश्चन आ गया। फिरोज शाह तुगलक, पता नहीं कितने सालों से मैं क्वेश्चन वेट कर रहा था इनके ऊपर, कभी तो आए समडे, है ना, सम फाइन डे। सो दिस टाइम दे हैव आस्क्ड अबाउट हिज इकोनॉमिक पॉलिसी विच इज वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन, आई डोंट थिंक वहां पर दिक्कत आनी चाहिए किसी को भी। नंबर 3, इवेल्युएट द कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ कलंद्रिया टू मीडिएवल इंडियन कल्चर, नाउ ऑल ऑफ यू नीड टू हैव अ लिटिल बिट ऑफ अंडरस्टैंडिंग ऑफ द सूफी कल्चर, 2 तरीके के सूफी के आपके सिलसिला था, एक बासरा था और एक बेशरा था, बेशरा विच वॉज नॉट दैट मच लिंक टू द शरीयत एज अ लॉ, तो उनको हम क्या बोलते थे, कलंद्रिया बोलते थे, तो उनका कॉन्ट्रीब्यूशन लिखना है हम तो कुछ नहीं, उनका इम्पैक्ट लिखना है ऑन द इंडियन कल्चर, तो थोड़ा सा बोल बच्चन वाला क्वेश्चन है, थोड़े से स्पेसिफिक पॉइंट्स तो बहुत मुश्किल से आपको इसमें निकलेंगे, बट लिख सकते हो, इट्स नॉट लाइक दैट यू हैव टू लीव दिस।
मालवा स्कूल ऑफ पेंटिंग, वेरी स्पेसिफिक क्वेश्चन, मैंने बोला था पेंटिंग्स पे क्वेश्चन आता है, आर्ट एंड आर्किटेक्चर पे फोकस करो, तो इस बार विजयनगर से आया है पेंटिंग, इन्होंने मालवा स्कूल से पूछी है स्पेसिफिकली, मुगल्स पे इस बार क्वेश्चन नहीं आया है आर्किटेक्चर पे। हाईलाइट द फीचर्स ऑफ पोर्चुगीज कॉलोनियल एंटरप्राइज, प्रेडिक्टेबल क्वेश्चन था, टेस्ट सीरीज के अंदर था, डायरेक्टली यहाँ पे पूछ लिया, बहुत दिक्कत नहीं है, बट येस वट आई वुड से क्वेश्चन थोड़े से हटके आए हैं इस बार, हर बार अलाउद्दीन खिलजी पे क्वेश्चन होता था तो वो वाली थीम इस बार चली नहीं, ठीक है, वहां से वैसा क्वेश्चन आया नहीं, फ्यूडलिज्म के ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन इस बार मिसिंग है, तो फ्यूडलिज्म एज अ थीम नेक्स्ट ईयर क्वेश्चन आएगा नहीं आएगा, बहुत हमने उसके ऊपर पढ़ाई की है, बट पिछले 4-5 साल में यूपीएससी ने उसको बहुत अच्छे तरीके से ना यूटिलाइज भी कर लिया, लैंड ग्रांट पे क्वेश्चन आ गया, हिस्टोरियंस के ऊपर क्वेश्चन आ गया, तो इतना ज्यादा थीम बचा भी नहीं है, ठीक है, फ्रॉम यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू, नॉट एकेडमिक, उसमें तो डिबेट कभी एंड होगा भी नहीं। एनालाइज द कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ आचार्य त्रिवेद टू द इंडियन वेदांता, तो तीन जो आचार्यज हैं उनका क्या स्पेसिफिक रोल है इंडियन वेदांता, वो आपने लिखना है, नॉट वेरी इजी आई वुड से। तो क्वेश्चन नंबर 6 थोड़ा सा टफर साइड में है इस बार मीडियवल में, कंपेयर कॉन्ट्रास्ट द पोजीशन ऑफ हिंदू एंड मुस्लिम इन 13th and 14th century, बहुत इजीली हमने इसको कराया हुआ है, पोजीशन ऑफ वुमेन कर सकते हो बट फैक्ट्स पता होने चाहिए एंड दैट टू स्पेसिफिकली इन डिफरेंट पार्ट्स, इसलिए मैं थिंग्स भी बनाता था, एजुकेशन के अंदर बताओ, ठीक है, प्रॉपर्टी राइट्स के अंदर बताओ, ईविल्स के हिसाब से बताओ, ठीक है, तो वो आपको पता होना चाहिए तभी आप उसको कंपेयर कर पाओगे, ठीक है, मैरिज सिस्टम के हिसाब से, विडोरी मैरिज के हिसाब से, एवरीथिंग, एटलीस्ट 7 से 8 आपके पास पॉइंटर्स होने चाहिए, ठीक है, दैट्स हाउ यू राइट वेरी गुड आंसर्स। कॉजेज एंड कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ पीजेट्स अपराइजिंग ड्यूरिंग द रेन ऑफ औरंगजेब, तो अगेन द डिक्लाइन ऑफ द मुगल एम्पायर, एंड स्पेसिफिकली आपको पता होना चाहिए जाट, सतनामी, सिख, स्पेसिफिकली जो पीजेंट्स अपराइजिंग हुई है उनके रीजंस क्या थे और कॉन्सिक्वेंसेस क्या थे, ठीक है, कॉन्सिक्वेंसेस तो आप लिख लोगे, थोड़ा सा जागीरदारी सिस्टम के ऊपर इफेक्ट हो गया, स्टेट का कंट्रोल खत्म हो गया एंड धीरे धीरे करके पॉकेट्स ऑफ रिबेलियंस इंक्रीज होने लग गए, विच इवेंचुअली लेड टू डाउनफॉल इन द 18th century, कॉजेस स्पेसिफिकली आपको लिखना पड़ेगा, क्या चेंजेस किए गए थे बाय औरंगजेब स्पेसिफिकली, तो वो सब आपने इसमें लिखना है, बट डूइंग क्वेश्चन नंबर 6 अगेन रिक्वायर्स वेरी गुड असिमुलेशन ऑफ नॉलेज ऑफ डाइवर्स सेक्टर्स विच एट टाइम्स इज मिसिंग एंड अंडर प्रेशर वो उसको परफॉर्म करना मुश्किल हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 7 बहुत सिंपल है, ठीक है, इफ हम देखें, इंस्टेड ऑफ ब्रिंगिंग क्रेडिट द इबादत खाना ब्रॉट ग्रोइंग डिसक्रेडिट टू अकबर कमेंट, नाउ दिस स्टेटमेंट इज स्पेसिफिक राइट टू व्हाट, सो इबादत खाना ऑल ऑफ अस नो इट वाज फॉर द डिस्कशन बिटवीन डिफरेंट रिलीजियस फेथ एंड ही वांटेड टू नो अबाउट द रियल ट्रुथ बट इट ब्रॉट हिम डिसक्रेडिट फ्रॉम होम फ्रॉम द उलेमास from people like Badawani who started criticizing that Akbar is doing nothing but he is destroying the religion itself. However, if we see the impact of Ibadat Khana on his religious policies, so he became more liberal. So there's a dichotomy that people around him, many of them who were orthodox, they were unhappy with his policies. However, in general, his empire, his subjects, they were happy because majority of the subjects were Hindu. And as a result of such liberal policies, which he was able to understand, he was able to rule them effectively. इसलिए keyword comment है, दोनों part आपको लिखना चाहिए, historiography sources उसके अंदर ठीक से include होने चाहिए. Next is how did Maratha guerrilla warfare tactics contribute to the military success against larger and more established armies? So two areas specifically you have to mention the rise of the Marathas under Shivaji, under Shahji and Shivaji. You have to mention how they were able to defeat the Deccan states and how he was also able to defeat the Mughals, right? So, वो आपको याद है because question यहाँ पे Maratha guerrilla warfare के ऊपर है, specifically शिवाजी के ऊपर नहीं, तो first page में आप शिवाजी के बारे में लिख सकते हो, चाहो तो second phase के अंदर, इसके अंदर specific आप पेशवास के बारे में भी लिख सकते हो कि how till the battle of Panipat they were also successful in being responsible for the decline of the Mughal army. तो स्पेसिफिकली उस टैक्टिक्स के बारे में आपने लिखना है। देन अशफ जहाई डायनेस्टी, लास्ट ईयर दे आस्क्ड 4 क्वेश्चंस फ्रॉम 18th सेंचुरी, दिस ईयर अगेन 18th सेंचुरी इज डोमिनेटिंग, ठीक है, अकबर की थीम से एक क्वेश्चन आता है, आ गया भाई उसके बारे में, एक डिक्लाइन ऑफ मुगल से आता है, आ गया वो भी पीजेंट अपराइजिंग, और ये मराठा वाला थीम भी उसी से लिंक होकर आया हुआ है। देन अशफ जहाई डायनेस्टी 18th सेंचुरी सक्सेसर स्टेट, सो लास्ट ईयर दे आस्क्ड क्वेश्चन ऑन मैसूर, दे आस्क्ड क्वेश्चन ऑन द सिख, ठीक है, जहां पे क्वेश्चन अभी बाकी बचा हुआ था वो आपका हैदराबाद स्टेट था, वहां से क्वेश्चन आ गया। क्वेश्चन नंबर 8 अगेन ऑन द इजियर साइड आई वुड से, द कंट्रीब्यूशन ऑफ द बहमनी सुल्तान टुवर्ड द इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर, सो यू हैव टू रिमेंबर फ्यू स्पेसिफिक थिंग्स फ्रॉम द बहमनीज
And you can even write a little bit about the later Deccanese Sultanates, because they were also giving some kind of contribution to Indo-Islamic architecture. Impact of Third Battle of Panipat on political economy of 18th century. So specific impact has been asked, political economy. Okay, and finally, they examine the process of urbanization caused by the establishment of European trading companies in India. There's a topic of trade revolution in 16th and 17th century in India. So, वहाँ पे आपको specifically इनके बारे में mention करना है. How we see the rise of various ports, rise of various specific towns. Okay, जैसे कि हर किसी की कुछ ना कुछ centers थे उन्होंने establish किए थे. तो इसमें आप उनके सारे centers भी दिखा सकते थे. चारों की timeline भी बता सकते थे. ठीक है? Starting from the Portuguese, Dutch, English, and then the फ्रेंच सारा इसमें आप लिखते थे और उसी को लिंक करना था आपने प्रोसेस ऑफ अर्बनाइजेशन बिकॉज ट्रेड रेवोल्यूशन इनवेरिएबली ब्रॉट इन वेल्थ दिस वेल्थ वाज कंज्यूम्ड बाय द अर्बन एरियाज एंड दैट्स हाउ वी सी देयर राइज द प्रोसेस ऑफ अर्बनाइजेशन हमने लिखा था इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के अंदर और वहां से एक क्वेश्चन आ गया सो इफ आई सी ओवरऑल पेपर वन एक एक क्वेश्चन निकालना आसान था बट सारे क्वेश्चन अगर आपको आते हो आई डोंट थिंक दैट वॉज द आइडियल सिचुएशन दिस ईयर So if from medieval I have to choose one question, so I would easily choose question number 7. But इसमें आपको अशब जा dynasty के बारे में फिर specific detail होनी चाहिए. कब उन्होंने establish किया from 1720s and कब वो 1748 तक specific चला. फिर Carnatic wars वगैरह वाला थोड़ा सा आपको idea पता होना चाहिए. But यहाँ पे जो major focus है वो किस पे होना चाहिए? अशब जाही dynasty के ऊपर. अशब जा के role के ऊपर specific focus आएगा. तो वो आपके पास डिटेल होनी चाहिए 18th सेंचुरी की देन ओनली यू कैन चूज दिस वन बोथ इन क्वेश्चन नंबर 7 एंड 8 एक ही क्वेश्चन डिफिकल्ट डाला इन्होंने यहाँ पे बहमनी सुल्तान के आर्किटेक्चर के ऊपर और यहाँ पे अशरफ जाही के ऊपर इफ यू न्यू दीज टू स्पेसिफिक एरियाज तो आप मिडियवल से भी दो क्वेश्चन ईजिली कर सकते थे क्वेश्चन नंबर 6 को करना आई वुड से इट वॉज नॉट एडवाइजेबल फॉर दिस ईयर बिकॉज राइटिंग वेरी वेल इन 3 डिफरेंट टॉपिक्स ऑल माइनर पीजेंट्स स्टेटस ऑफ वुमेन एज वेल एज Vedanta, I would say it requires very high level of knowledge. At the same level, very high level of continuity in ideas. वो possible नहीं होता देखो exam day के अंदर वहाँ आपको choose इसलिए अच्छे से करना होता तो आप 7 और 8 में से एक choose कर सकते थे आराम से from medieval. अगर मुझे अब एक में से आपको दो question करना ही पड़ेंगे अगर आपको अच्छे से ये detail पता है तो question number 4 भी यहाँ पे choose हो सकता है ठीक है अगर आपको लगता है कि भाई नहीं वेस्टर्न सेटअप्स वाले में 5-6 पॉइंट लिख लोगे ओके ओके टाइप के लेवल के अलग अलग पार्ट्स में लेके ट्रेड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन तो क्वेश्चन नंबर 2 के लिए भी आप जा सकते हो बिकॉज पहला आसान है मेगालिथिक बरियर्स में इतनी दिक्कत नहीं आएगी कल्चर रिलीजियस बिलीफ मैक्सिमम लोगों को पता है इनके दिस क्वेश्चन वॉज डूएबल आई वुड नॉट से इट इज नॉट डूएबल मीनिंग थोड़ा सा आइडिया हो ना वेस्टर्न सेटअप्स के दो डायनेस्टीज थी बस इतना आइडिया हो दो चार पॉलिसी डिसीजन पता हो ये आंसर 2C हो सकता था सो अगर मैं ओवरऑल को देखूं मेरा तो यही ध्यान रहता था कि भाई फोकस मोर ऑन एंशिएंट इंडिया सो आई वुड हैव मोस्टली गोन फॉर क्वेश्चन नंबर 2 एंड क्वेश्चन नंबर 3 एंड फ्रॉम मिडियबल आई वुड हैव गोन फॉर क्वेश्चन नंबर 7 ठीक है बिकॉज 7 में डिटेलिंग आसान है मराठा अशफ एंड द इबादत खाना बिकॉज दिस इज फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ गेटिंग द मैक्सिमम मार्क्स इट्स नॉट अबाउट कि भाई कौन सा चीज आपको आना आता है नहीं आता आते तो बहुत सारी चीजें लेकिन सारी चीजों में बेस्ट परफॉर्म कर पाओगे That is going to be a challenge. In 10 markers, Vesara was easy. Firoshah Tughlaq question was easy. Portuguese school and enterprise was easy. Kalandriya pe to fir likhne padenge 5-6 point aise random. Malwa school of painting mein kuch 4-5 specific point aap likh sakte ho. To har baar hona hai. Even in 2018 when I got 168 marks, to ek do 10 marker to mujhe tab bhi itne acche se nahi aate the. Because har cheez ki information ko retain karna na bahut difficult hota hai. Aap padh bhi loge to wahan pe implement hoga. Nobody knows about it. Alright. So, एंशंट और मिडियवल दोनों में कुछ एरियाज लगभग सेम ही आए हैं कुछ नए थीम्स के ऊपर यूपीएससी ने शिफ्ट किया है जैसे कि यहाँ पे जो आपकी प्रोविंशियल थीम है वहाँ से आर्ट एंड आर्किटेक्चर आया है इस बार मालवा से पेंटिंग पूछ लिया विसरा स्टाइल ऑफ टेम्पल आर्किटेक्चर पूछ लिया और इंडो इस्लामिक आपको बहमनी से पूछ लिया 3 क्वेश्चन प्रोविंशियल आर्किटेक्चर के ऊपर डायरेक्टली आ गए That's something new which we have not seen in the previous times. But ये यहाँ पे इस बार दिया है 18th century का importance continue है जो last year था बिल्कुल वैसे का वैसा ही same. Early medieval के ऊपर focus कम हुआ है feudalism से question नहीं आए हैं सुल्तान की policies में सिर्फ इस बार फिरोज शाह तुगलक के ऊपर आया है अकबर वाला जो question है वो continue रहा है भक्ति सूफी अभी भी important है दो question वहाँ से आए हैं peasant हिंदू मुस्लिम women so I would say subaltern history के ऊपर question यहाँ से आए हैं इस बार मराठास के ऊपर एक क्वेश्चन आना है वो आना है 18th सेंचुरी से ऑलरेडी उन्होंने
क्वेश्चन पूछ लिए हैं, दो क्वेश्चन स्पेसिफिकली अशफ जहा हैदराबाद वाला, थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, दोनों हमने चूज किए थे कि यहाँ से टॉपिक आने की पॉसिबिलिटी है। अर्बनाइजेशन इकोनॉमिक हिस्ट्री को उन्होंने पीछे नहीं छोड़ा है, एक क्वेश्चन तो वहां से पूछना ही पूछना है, तो वो पूछ लिया क्वेश्चन नंबर 8C के अंदर। और ऑलरेडी हम एनालिसिस कर चुके हैं आपका एंशियंट पार्ट का। सो इफ आई सी मैप, इफ आई सी द रेस्ट ऑफ द पेपर, आई वुड से इट वॉज अ प्रिटी डुएबल पेपर। ऐसा नहीं था कि ये मुश्किल पेपर था। यस, यू शुड हैव मास्टरी ओवर मोर थिंग्स। इफ द मास्टरी इज मिसिंग, मैनी ऑफ यू विल फाइंड इट डिफिकल्ट टू राइट आंसर्स। और सबसे बड़ा जो इश्यू जो होता है ना, देखो वो होता है आपका मेंटल ब्लॉकेज, जो एक बार एंटर कर जाता है अगर आपको स्टार्टिंग का मैप ठीक से नहीं हुआ, एक दो क्वेश्चन ठीक से नहीं हुए, उसको मैनेज करना इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। लाइक आई हैव ऑलरेडी डिस्कस इन द मैप, जो अलग से मैंने वीडियो बनाया है, शुरुआत के तीन चार जो साइट थी वो इतनी आसान नहीं थी। इनफैक्ट आउट ऑफ फर्स्ट एट, फोर वर इजिली डुएबल, फोर वर नॉट, बट उसके बाद में फिर मैक्सिमम होने वाली थी। तो इतना भी अगर आप फोकस करके चलो और एक दो साइड नहीं भी, उससे क्या फर्क पड़ता है? सो कोई फर्क नहीं पड़ता पेपर में। लास्ट ईयर बड़ा साइड करके भी जो टॉपर है 160 प्लस मार्क्स लेके चले गए पेपर वन के अंदर, बिकॉज यूपीएससी इज रिवॉर्डिंग इन पेपर वन। ऑलराइट, सो आई वुड से व्हाटएवर वी हैव बीन डूइंग इन आवर फाउंडेशन कोर्सेज, व्हाटएवर वी हैव बीन डूइंग इन आवर क्रांति कोर्स, और व्हाटएवर वी हैव बीन डूइंग इवन इन आवर एईपी, ऑल दीज थ्री आर फंक्शनिंग वेरी वेरी वेल। एंड स्टूडेंट्स हु हैव डन टेस्ट सीरीज, दे वुड नो कि भाई टेस्ट में भी क्वेश्चन इसी के आसपास थे। एंड एट द सेम टाइम जो हमने क्वेश्चंस प्रिडिक्शन किए थे, मैं भी उसके ऊपर वीडियो भी बनाऊंगा कि एंशियंट में हमने क्या प्रिडिक्ट किया था और कैसे क्वेश्चन आए, मिडिवल में हमने क्या प्रिडिक्ट किया था और कैसे क्वेश्चन आए, वी विल हैव अ सेपरेट वीडियो ऑन दैट। बट सी, दिस इज द वे टू डू इट। एंड थोड़ा सा पेपर ऑफ बीट में कहूंगा था थीम्स, लेकिन 60-70% कंटिन्यू रही लास्ट ईयर की, 20-30 तो हर बार यूपीएससी चेंज करता ही करता है, उसमें आप और मेरे को थोड़ा सा डायनेमिकली प्रिपेयर करना ही पड़ेगा। ऑलराइट, सो टुमारो वी वांट टू हैव अ डिटेल सेशन जिसमें हम मॉडल आंसर्स भी डिस्कस करेंगे, इनमें क्या क्या पॉइंट्स हम लिख सकते थे, ब्रेनस्टॉर्मिंग करेंगे थोड़ी सी इनके बारे में, और नेक्स्ट ईयर के लिए अच्छी स्ट्रेटेजी बनाएंगे। ठीक है, सो ऑल द बेस्ट टू ऑल ऑफ यू दोज हु हैव रिटन मेंस दिस ईयर। होपफुली जितने बच्चे हमारे साथ थे उनके अच्छे मार्क्स आएंगे यहाँ पे, और फिर अच्छी रैंक भी आनी चाहिए। ठीक है, ज्यादा टेंशन मत लेना यार, कि हो जाता है कभी कभी एक आधा क्वेश्चन उतना अच्छे से नहीं लिख पाए। मैंने भी बहुत मेंस के अटेम्प्ट दिए हैं, एवरी ईयर देयर शुड बी वन और टू क्वेश्चन जो बेस्ट परफॉर्मेंस नहीं दे पाते, बट ठीक है, चलता है। ये टाइम है जहाँ आप बस ये सोचे कि आपने अपना बेस्ट दिया, दिस इज नाउ द टाइम टू टेक अ लिटिल बिट ऑफ ब्रेक, एटलीस्ट वन वीक इफ यू रिटन मेंस। इफ यू हैव नॉट रिटन मेंस, प्रीलिम्स नहीं हुआ था, और यू हैव जस्ट गोइंग टू डू योर फर्स्ट अटेम्प्ट नेक्स्ट ईयर, दिस इज अ टाइम टू नाउ जो सीट बेल्ट फास्टन करने का टाइम आ चुका है, अच्छे से पढ़ाई शुरू कर दीजिए। दोज ऑफ यू हैव डन सम प्रिपरेशन, अच्छे से नहीं हो पा रहा है ऑप्शनल, वी हैव द फाउंडेशन कोर्स ऑल्सो, वी हैव द क्रांति कोर्स ऑल्सो कमिंग अप, मैप का कोर्स भी आएगा अक्टूबर में। ठीक है, तो जो भी आपको रिक्वायरमेंट होगी, टेस्ट सीरीज भी हम स्टार्ट करने वाले हैं नया बैच, जो भी आपको रिक्वायरमेंट है यू कैन स्टार्ट विद अस एंड वी कैन हेल्प यू आउट इन गेटिंग द मैक्सिमम मार्क्स इन हिस्ट्री ऑप्शन। ऑलराइट, ऑल द वेरी बेस्ट, आई विल ऑल्सो कम अप विद पेपर टू एनालिसिस, एंड फिर कल डिटेल में सारा अच्छे से डिस्कस करेंगे। थैंक यू सो मच।